अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू अनदर वीडियो। और गाइस आज लाइट रेन हो रही है इस टाइम पे, रात के 3 बज रहे हैं, हल्की हल्की बारिश हो रही है। और ये उस टाइप की बारिश हो रही है जिसमें तेज़ बारिश बिल्कुल भी नहीं होती, हल्की हल्की लाइट रेन हो रही है। इसमें आपने कुछ सेफ्टी मेजर्स के बारे में आपको इसमें मैं बताऊँगा कि आपने जो लेने हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, अगर रात को आप गाड़ी चला रहे हैं, ऑलवेज़ कीप योर हेडलाइट्स ऑन, ऑलवेज़ यूज़ योर इंडिकेटर्स, ठीक है। एंड डोंट ड्राइव थ्रू डीप वाटर, अगर कहीं गहरा पानी खड़ा है उसके थ्रू आप गाड़ी मत चलाएं। और ऑलवेज़ यूज़ योर वाइपर्स एंड अपनी स्पीड हमेशा 60 से कम रखें, 60 किलोमीटर पर आवर से कम रखें। अगर आपके पास पाकिस्तानी गाड़ी है जिसमें ABS नहीं है, या कोई भी गाड़ी जिसमें ABS नहीं है, उस गाड़ी को तो आप स्पेशली उस गाड़ी को आप 50 से कम चलाएं या 40 पे रखें, क्योंकि बारिश जो है, इस तरह की जो बारिश होती है, इस पर ही मोस्टली गाड़ी स्लिप करती है आपकी। एक और चीज़ ज़रूर याद रखें कि सिग्नल्स कभी ना तोड़ें बारिश के अंदर, क्योंकि आपको नहीं पता कि दूसरी साइड से कौन सी गाड़ी आ रही है, विजिबिलिटी भी कम हो आती है। तो सिग्नल्स ना तोड़ें और हमेशा इंडिकेट करें कि आप राइट मोड़ें, लेफ़्ट मोड़ें। और अगर सीधे जा रहे हैं तो डबल इंडिकेटर्स लगा दें। अगर आपको नहीं नज़र आ रहा या अभी गाड़ी की शीशा फॉग हो गया तो डबल इंडिकेटर्स लगा के तो गाड़ी आहिस्ता चलाएँ, क्योंकि गाड़ी तेज़ चलाने से आपका एक्सीडेंट हो सकता है और आपकी गाड़ी को नुकसान पहुँच सकता है, आपको जानी नुकसान भी हो सकता है। तो जस्ट बी केयरफुल। और अभी हम ये जापानीज़ डाहटसन मूव है, इसका ज़रा ब्रेक टेस्ट भी कर लेते हैं बारिश के अंदर, कि अगर मैं इस गाड़ी को चलाता हूँ 80 से ऊपर तो इसका ब्रेक लगती है या नहीं लगती। लेट्स जस्ट टेस्ट इट आउट। सिग्नल्स अबाउट टू ओपन, सो आई एम गोइंग टू इंक्रीज स्पीड। लेट्स सी हाउ इट परफॉर्म्स इन रेन। सही है, इसके जापानीज़ टायर ही लगे हुए हैं, इम्पोर्टेड टायर्स लगे हुए हैं इसके। ओके, लेट्स ट्राई, लेट्स इंक्रीज स्पीड टू जहाँ तक स्पीड आती है, एंड देन आई अप्लाई ब्रेक्स। रोड स्लिपरी है। ओके, इट्स नियरली 80 एंड आई एम गोइंग टू अप्लाई ब्रेक नाउ। द कार डिडंट स्लिप, बट दैट्स अ गुड थिंग। लेकिन अगर मैं गाड़ी का टेस्ट, ये ब्रेकिंग टेस्ट किसी वैगन आर में, मेहरान में करूँगा तो वो गाड़ी स्लिप कर जाएगी। सही है। तो ब्रेकिंग फैक्टर में टायर्स भी बहुत डिपेंड करते हैं। आपकी गाड़ी में टायर्स कौन से लगे हुए हैं। टायर्स अगर आपके इम्पोर्टेड लगे हुए हैं या बहुत अच्छी क्वालिटी के नए टायर लगे हुए हैं तो आपकी गाड़ी ना स्लिप नहीं करेगी। अगर आप जापानीज़ गाड़ी चला रहे हैं तो अपने सेंसर्स पे भी इतना रिलाय ना करना बारिश में, क्योंकि बारिश में कभी कभार सेंसर जो है वो मैल फंक्शन करते हैं ड्यू टू द डैम्पनेस। सेंसर के जो आगे जो ग्लास होता है लगा हुआ, वैसे उसके अंदर डबल ग्लास लगा हुआ होता है या डबल प्लास्टिक लगा होता है, तो वो फॉग अप होता है तो आपके सेंसर्स भी लेट रिस्पॉन्ड करते हैं। तो बेसिकली अपनी ह्यूमन सेंसर्स पे आपको ज़्यादा रिलाय करना है, और जितनी आप स्पीड गाड़ी की कम रखेंगे उतनी ही गाड़ी आपके कंट्रोल में रहेगी। जितनी गाड़ी की स्पीड आप तेज़ करेंगे उतनी गाड़ी की स्पीड या गाड़ी का कंट्रोल आपका बाहर हो जाएगा आपके कंट्रोल से। तो आहिस्ता गाड़ी चलाएं। ठीक है गाइस, दैट्स इनफ फॉर टुडे एंड टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।